मैंने जमा दी। क्या बनाया पीयूष तूने? स्कूल दिखाओ दिखाओ दिखाओ, इधर दिखाओ। मत तोड़। हाँ तोड़ना नहीं है, देखना है। ये पीयूष ने बनाई है स्कूल बस विद पजल, पजल से बनाई है। अभी एरोप्लेन बनाएगा पीयूष? चलो एरोप्लेन बनाओ। एरोप्लेन का ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये रहा उसका। और कहाँ है ये? और कहाँ है? सर कहाँ गए? देखो इधर तेरे पीछे रहा होगा, तुम्हारे पीछे देखो। मेरा पीछे ये रहा, ये सब मिल गया। मिल गया? हाँ। ये एरोप्लेन बन गई अपनी। अपनी एरोप्लेन बननी। अपनी एरोप्लेन